वायरल और फ्लू इन्फेक्शन मोस्ट ऑफ दी पेशेंट सफ़र कर जाते हैं कि कफ है बहुत लंबे टाइम तक रहती है। मैम मेरे सारे सिम्टम चले गए बट ये जो कफ है वो ठीक नहीं रही। उस केसेस में कौन सी ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन यूज़ करें जो अच्छा रिजल्ट दे? उस केसेस के लिए होम्योपैथी की एक ऐसी मेडिसिन है जिसका नाम है अमोनियम कार्ब 200। सिंगल डोज देंगे तो आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इसके सिम्टम मैच करें, मेडिसिन यूज़ करें। थैंक यू।